हेलो एवरीवन, हाउ आर यू। आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप सब लोग बहुत अच्छा कर रहे होंगे। और आज जो है हम थोड़ा एक दिन के गैप के बाद मिल रहे हैं बिकॉज़ देयर वाज माय एग्ज़ामिनेशन ऑफ EMRS। और नेक्स्ट वीडियो में हम थोड़ा EMRS PGT पेपर जो इंग्लिश का आया था उसका एनालिसिस करेंगे। आज हम बात करेंगे अपने KVS NVS के एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट राइटर जो हैं बेन जॉनसन, और वी विल सी इन डिफरेंट पार्ट्स। पहला पार्ट आज हमारा होगा इनके बारे में पर्टिकुलरली कि बेन जॉनसन जो हैं वो कैसे राइटर थे, उनका जन्म, उनकी एडुकेशन, मेन वर्क्स, ठीक है। और एक छोटा सा कंपैरिजन भी देखेंगे हम वीडियो के एंड में। तो चलिए बने रहिए मेरे साथ और इसको हम देखते हैं। तो बेन जॉनसन जो है, इनका पूरा नाम है बेंजामिन जॉनसन। ही वॉज बॉर्न ऑन 11 जून 1572 in London, England, and his father was a Protestant clergyman. Wife was Anne Lewis, and he died in 1637. Place of death was also same, London, England. इनके कुछ ज़रूरी चीज़ें हम देख ले तो इनके जो पापा थे, ही वॉज सन ऑफ लंडन क्लर्गी मैन। अभी जैसे मैंने बताया इनके पापा क्लर्गी मैन थे। अपने पापा की डेथ के बाद इनकी मम्मा को फोर्स किया गया मदर को दोबारा मैरिज करने के लिए एक जो ब्रिक लेयर के जो मास्टर थे उनसे। और फिर उसके बाद इन्होंने अपने पढ़ाई के लिए जो है ही वेंट टू सेंट मार्टिन स्कूल एंड देन वेस्ट मिनिस्टर स्कूल। और वहाँ से वो एक विलियम कैम्पडन से मिलते हैं, क्लासिकल स्कॉलर, जो उनको काफ़ी इन्फ्लुएंस करते हैं। अब ये मिलिट्री में भी काम किए थे एट फ्लैंड्रिस बिफोर बीइंग एन एक्टर। अब आप ये देखो कि 1594 में इनकी शादी हो जाती है। अब शादी हो गई, फैमिली है, फैमिली एकदम नई है और वो टोटली रिलाय नहीं कर सकते अपने फैमिली के खर्चों के लिए या अपनी ज़िम्मेदारी पूरा करने के लिए। वो किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होना चाहते थे। इसके लिए उन्होंने सोचा कि वो जो हैं वो एक्टर बनेंगे और अपनी फैमिली को सपोर्ट करेंगे। तो वो लंदन के थिएटर्स में उन्होंने काम करना शुरू कर दिया, ठीक है। अब इनके कुछ फेमस वर्क्स देख लेते हैं। जैसे ये इनके वर्क्स हैं, लेकिन ये सब हमको नहीं पढ़ना है, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं वही हम देखेंगे। एक जो हमारा है, जो इनका, जो हम कह सकते हैं, जो इनका डिबेट जिनसे इन्होंने डिबेट किया था, दैट इज़ अ टेल ऑफ अ टब, आपको याद रहना चाहिए। एंड देन इम्पॉर्टेंट वन इज़ द आइलिया ऑफ डॉग्स, देन वॉलपोन, एल्केमिस्ट। ये सारे हम देखेंगे, ठीक है, बिकॉज दीज ऑल आर इम्पॉर्टेंट। तो ये हम देख लेंगे, ठीक है। देखिए, आपको बेन जॉनसन्स के बारे में बहुत सारी चीज़ें समझनी होंगी। उनका राइटिंग स्टाइल क्या था, थीम्स क्या था, ये सब भी हम डिस्कस करेंगे। थोड़ा सा हम बेन जॉनसन और शेक्सपियर को यहाँ कंपेयर कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि दोनों ही एक राइटर थे, ठीक है। दोनों ही को हम बहुत अच्छा एक ड्रामेटिस्ट मानते हैं एलिजाबेथियन पीरियड के, लेकिन दोनों एक दूसरे से काफ़ी अलग थे। और क्यों बेन जॉनसन शेक्सपियर को ओवरशैडोड नहीं कर पाए, इसके भी रीज़न्स को हम जानेंगे। देखिए, शेक्सपियर जो थे वो पब्लिक के अपील के अकॉर्डिंग अपने कैरेक्टर्स को प्रोवाइड कराते थे और कैरेक्टर्स बनाते थे और प्ले लिखा करते थे। मतलब जैसा समाज को चाहिए, सोसाइटी को चाहिए, वैसे उनके प्लेज होते थे। लेकिन जो हमारे बेन जॉनसन है ना, ये चाहते थे कि प्ले के अकॉर्डिंग पब्लिक जो है खुद को अडॉप्ट कर ले। तो शायद यहाँ पे कहीं जा कर के बेन जॉनसन जो है वो, उनकी पॉपुलैरिटी और फेम जो है वो थोड़ी सी कम हो गई हमारे विलियम शेक्सपियर से। शेक्सपियर जो थे, ही वॉज अ ग्रेट एंटरटेनर, और उन्होंने पब्लिक को पूरी तरीके से पब्लिक के आइडियाज़ पे काम किया, जैसे मैंने बताया। अब आप अगर देखेंगे तो अलोन ही, like Johnson, fought against the romantic tendency of the age to restore the classic standard. The whole action of his drama usually covers only a few hours of a single day. That is, he always observed the unity of time. Shakespeare takes liberties with historical facts, but Johnson is always accurate and sincere about them to the smallest detail. तो ये लाइन जो है ना वो W.J. लॉन्ग ने लिखा था जॉनसन के लिए। तो ये आप याद रखना, ठीक है, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इट कैन आस्क, ठीक है, कि ये लाइन किसके लिए है। तो W.J. लॉन्ग ने लिखा था जॉनसन के लिए। स्मिथ ने भी कुछ लिखा है इनके बारे में। स्मिथ राइट्स अबाउट द कंपैरिजन दैट द ग्रेटेस्ट डिफरेंस बिटवीन बोथ, लाइक शेक्सपियर एंड जॉनसन, लाइज इन द मार्क्ड कॉन्ट्रास्ट फाउंड इन देयर मेथड ऑफ कैरेक्टराइजेशन। अब देखो, मैंने अभी आपको बताया ना कि कंपैरिजन इंपॉर्टेंट है। देखिए, दो पॉइंट ऑफ व्यू से, एक तो ऑब्जेक्टिव में भी पूछ सकता है, सेकेंड जो सब्जेक्टिव पार्ट आने वाला है हमारा, उसमें भी ये पूछ सकता है, ठीक है ना। तो स्मिथ ने भी दोनों ड्रामेटिस्ट को कंपेयर करा है। शेक्सपियर स्टार्ट विद अ स्टोरी। शेक्सपियर की जब भी आप
नावल पढ़ते हैं और उनके प्लेस पढ़ते हैं तो वो एक कहानी के साथ शुरू होता है, ठीक है, और वो कैरेक्टर को डेवलप करता है स्टोरी के अकॉर्डिंग, ठीक है। लेकिन जॉनसन जो है ना वो कैरेक्टर से शुरू करते हैं और कैरेक्टर के अकॉर्डिंग स्टोरी जो है वो बनती है। तो दोनों में ये डिफरेंस था लिखने में। अब बेन जॉनसन के कुछ कॉमेडी ऑफ ह्यूमर से उनके बारे में देख लेते हैं हम। बेन जॉनसन ही वॉज द फर्स्ट ड्रामेटिस्ट हु कंसीव्ड एंड पॉपुलराइज दिस ड्रामेटिक जेनरे इन द लेट 16th century, and the term humor is derived from the Latin word humor, which means liquid. It is based on the ancient psychological theory of four fluid found in human body. अब ये भी पूछ सकता है what was comedy of humors और write something about comedy of humors। तो बेन जॉनसन ने पहले इसको डेवलप करा और ये 4 फ्लूइड से जो ह्यूमन बॉडी में बनता है ना उससे बना हुआ है, ठीक है। ब्लड, फैलगम, कॉलर एंड मेलंकली। अब देखो ये MCQ में भी पूछ सकता है, हो सकता है आपके 4 ऑप्शंस दे दे, ब्लड, फैलगम, कॉलर एंड मेलंकली, फिर कुछ और 4 दे दे। तो MCQ के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये आपको जानना ज़रूरी है, बट ये लॉन्ग आंसर्स के लिए भी इम्पॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है ना। राइट शॉर्ट नोट्स ऑन कॉमेडी ऑफ ह्यूमर्स ऑफ बेन जॉनसन और बाय बेन जॉनसन, तो यू मस्ट नो। अब देखिए क्यों इस पे उन्होंने वर्क किया। तो अ नॉर्मल मैन हैज़ दीज 3-4 फ्लूइड इन अ बैलेंस्ड proportion, but this excess of any one of these fluids make him abnormal and develop some kind of an oddity in the temperament and behavior, and hence such a person becomes an object of fun and ridicule. Excess of different fluid have different effect on the humans. अब देखो बेन जॉनसन मानते थे कि ये जो 4 फ्लूइड हमारे ह्यूमन बॉडी के अंदर है, अगर इनमें से एक भी फ्लूइड कम ज़्यादा हो जाए तो इंसान अपना मानसिक संतुलन खो सकता है और वो एबनॉर्मल हो सकता है। और जब कोई इंसान अलग हो जाता है, एबनॉर्मल हो जाता है, तो वो मजाक का पात्र बन जाता है, लोग उसका मजाक उड़ाते हैं। और हर फ्लूइड का ह्यूमन बॉडी में अलग इम्पॉर्टेंस है। तो उन्होंने ये भी बताया है, तो अगर मैं ह्यूमर ऑफ ब्लड मेक्स अ मैन एक्सेसिव ऑप्टिमिस्टिक इवन विदाउट द स्लाइटेस्ट चांस ऑफ होप और सक्सेस, ठीक है। यहाँ पर ह्यूमर ऑफ ब्लड का क्या रोल है ये बेन जॉनसन बता रहे हैं। फैलगम मेक्स वन एक्सेसिवली काम एंड डोसाइल, ठीक है। कॉलर का काम होता है मेक्स अ मैन हाईली इल टेम्पर्ड, और ब्लैक बाइल क्या करता है, एक एक्सेसिवली मेलंकली इमोशंस हमारे बॉडी को में इसको प्रोड्यूस करता है, लेकर के आता है। तो ये हमारा है कॉमेडी ऑफ ह्यूमर बेन जॉनसन का, यू शुड नो। अब इनका जो सबसे पहला सक्सेसफुल प्ले रहा, दैट वाज एवरी मैन इन हिज ह्यूमर, हैड इनॉग्रेटेड द सो कॉल्ड कॉमेडी ऑफ ह्यूमर which ridicule the eccentricities or passion of the characters thought to be caused by psychological imbalance. He capitalized on this success with a comedies. अब इन्होंने पहला जब इनका सक्सेसफुल रहा कॉमेडी वाली सीरीज़ तो इन्होंने बहुत सारी लिखी, जिसमें था वॉल्पोन, एपिकन, द एल्केमिस्ट, द बार्थलोम्यू फेयर, एंड जॉनसन प्रिजर्व द डिटेल्स सैटारिक पर्सपेक्टिव ऑफ एन आउटसाइडर. वी आर गोइंग टू सी एटलीस्ट 3 ऑफ हिज ह्यूमर वर्क, ठीक है ना. तो मैं या तो आज नहीं तो कल इनके कुछ इंपॉर्टेंट ह्यूमर वर्क पे भी बात करूँगी और आपके लिए इम्पॉर्टेंट भी है, तो थोड़ा सा आप इसको देखिए और समझने की कोशिश करिए, ठीक है. देन वॉल्पेन के बारे में अभी आपको मैं कुछ डिस्कस कर देती हूँ. देखो वॉल्पेन इज़ टुडे बेन जॉनसन्स मोस्ट परफॉर्म प्ले एंड इट्स savage portrayal of human greed, self-interest, selfishness and lust is as biting as it was in 1606. तो इसका थीम क्या है वॉल्पेन का, ये बेन जॉनसन का सबसे ज़्यादा परफॉर्म किया जाने वाला प्ले है. एंड द थीम ऑफ दिस प्ले इज़ सेल्फ इंटरेस्ट, सेल्फिनेस एंड लस्ट, ठीक है. ये पहली बार परफॉर्म हुआ था ग्लोब थिएटर में, वेरी इंपॉर्टेंट, बाय किंग्स मैन इन 1606. पहली बार कहाँ हुआ था, ग्लोब थिएटर बाय किंग्स मैन इन 1606. It was printed in 1607 and prefaced by poems praising its excellence by poets including John Donne. Okay, so the work was praised by one of the very famous poet. His name was John Donne. Now this whole drama play was set in Venice
and the play is both a city comedy and a type of best fable, in which Volpone dupes a range of foolish Venetians and foreigners with the help of a clever servant Mosca, जिसको हम बोलते हैं fly or parasite. Volpone pretends to be a wealthy old man who is bedridden and close to death, and courts the attention of three eager gold diggers, the merchant Carvino, the lawyer Voltaire, जो vulture है, Carvino हमारा crow है, and the greedy Corbasio, जो एक raven है, who believe that they have a shot at being made heir to his immense fortune. He extracts extravagant gift from Carvino and Voltaire and persuades Corbaccio to disinherit his own son Bonario in favor of Volpone. Now see, यहाँ पर हम कुछ चीज़ें समझते हैं. हमारे कैरेक्टर्स क्या हैं. तो पहले तो ये प्ले जो है ये वेनिस में सेट किया गया, ठीक है. प्ले जो है ये हमारा एक वॉल्पेन ड्यू है, ठीक है. A range of foolish Venetians and foreigners with the help of clever servant Mosca, ठीक है. तो एक जो हमारा वॉल्पेनो है जो एक ड्यूप है वो एक बहुत ही क्लेवर सर्वेंट को लेकर के जिसका नाम मॉस्का रहता है, जो फ्लाई है इस पूरे प्ले में, उसको लेकर के जाता है. एंड ही प्रिटेंड्स टू बी अ वेल्दी ओल्ड मैन. और वो क्या नाटक करता है कि वो एक बहुत पैसा वाला आदमी है जो बिस्तर पर है, मतलब कि अब वो मरने वाला है, ही इज़ नियर टू डेथ. एंड कोर्ट्स द अटेंशन. और कुछ जो गोल्ड डिगर होते हैं ना, अच्छा गोल्ड डिगर कौन होते हैं, जो पैसे के लिए काम करते हैं, तो वो इसमें उन पैसे वाले लोगों का अटेंशन पाने के लिए वो ये स्टोरी फैलाता है. और वो तीन लोग कौन हैं, एक हमारे हैं कार्विनो जो क्रो है, लॉयर है वॉल्टोर जो वल्चर है, एंड द ग्रीडी कॉर्बैक्यो जो एक रेवन है. अब who believe that they have a shot at being made heir to his immense fortune. अब इन तीनों को क्या लगता है कि वो आदमी मरने वाला है, बहुत पैसे वाला है, वॉल्पोनी, तो इनमें से किसी एक को उसका हॉर बना दिया जाएगा. एंड ही एक्सट्रैक्ट एक्स्ट्रावेगेंट गिफ्ट फ्रॉम कार्विनो एंड वॉल्टोर एंड परसुएड कॉर्बैक्यो टू डिसइनहेरिट हिज ओन सन बोनारियो इन फेवर ऑफ वॉल्पेन. अब देखो आगे चलते हैं. अब इसमें the character in Volpone are stereotypes. They represent a character type rather than a flesh and blood. Volpone is imbalanced character. At the beginning of the play, he worshipped gold as his god. Volpone's worshipping of gold shows that he is utterly consumed by greed, and he moves on to blasphemy, calling his gold a saint. He also earns his wealth by duping his legacy hunters and wants to have sex with Celia. ये आप सब लोग आपको पता है कि वॉल्पेनो एक ग्रीडी क्रिएचर है, बहुत ग्रीड है उसके अंदर, पैसे को लेके, गोल्ड को लेकर के, और उसके इंटेंशंस भी अच्छे नहीं रहते हैं. स्टार्टिंग में वो तो मतलब गोल्ड को ही वो भगवान मानता है, उसकी पूजा करना चाहता है. एंड ऑल्सो ही वॉज हैविंग बैड इंटेंशंस ऑल्सो विद फॉर सीलिया. अब मॉस्का इज़ द पैरासाइट ऑफ वॉल्पेनो, ठीक है ना. अब मॉस्का के ऊपर वॉल्पेनो डिपेंडेंट है. ही फ्लर्टेड हिज मास्टर एंड परसुएड द लीगेसी हंटर्स टू प्लीज हिम. एट द एंड ऑफ द प्ले ही कम्स इन हिज ओरिजिनल कलर व्हेन ही ट्राइज टू चीट हिज मास्टर. लास्ट में क्या होता है, मॉस्का वॉल्पेनो के अगेंस्ट जाने की कोशिश करता है, ठीक है ना. तो इसमें ये दिखाता है कि ही इज़ ऑल्सो मेंटली इम्बैलेंस्ड. कॉर्बैक्यो वॉल्पेनो के बाद में आकर के अपने बच्चे को ही इनहेरिट कर देता है, डिसहेरिटेट कर देता है. कॉर्विन फोर्सेस हिज इनोसेंट वाइफ टू स्लीप विथ वॉल्पेन, है ना. अब वो अपनी ही वाइफ को ही फोर्सेस टू स्लीप विथ वॉल्पेन एंड ऑल्सो कॉल्स हर अ हो. दस ऑल द कैरेक्टर इन द वॉल्पेन आर स्टेरियोटाइप. दे आर इम्बैलेंस्ड एज वेल एज सो दे एक्ट इन अ कॉमिकल वेज. वो सारे क्या हैं, इम्बैलेंस्ड हैं. दे आर ऑल शटर्ड बाय द स्टेरियोटाइप, इसीलिए वो इम्बैलेंस वे में बिहेव करते हैं. दस अगर कहा जाए तो वॉल्पेन इज़ अ कॉमेडी ऑफ ह्यूमर्स, तो इसीलिए वॉल्पेन को हम कॉमेडी ऑफ ह्यूमर्स कहते हैं, ठीक है. अब वॉल्पेन को डिटेल में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी. अभी मैंने आपको बस कॉमेडी ऑफ ह्यूमर्स को सपोर्ट करने के लिए एक एग्जांपल यहाँ बताया कि वाई वॉल्पेन इज़ दैट. सो आई होप टिल हियर एवरीथिंग इज़ क्लियर टू यू. नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट पार्ट वॉल्पेन को लेकर के आएंगे एंड वी विल ट्राई टू अंडरस्टैंड द होल प्ले.
अब तक के लिए थैंक यू एंड जय हिंद।